छनक झनझन, झिलमिल झिलमिल झन। बताओ मैं कौन? बताओ। स्वप्न लोक की स्वप्न परी मैं, स्वप्ने लेकर आती हूँ। गूढ़ ज्ञान की बातें हरदम हर एक को समझाती हूँ। समझ समझ के समझ गया जो ज्ञानी वो कहलाएगा। मेरी सीख को मानेगा तो कल मीठे फल खाएगा। आज नया एक सपना लेकर स्वप्न परी मैं आई हूँ। खुली आँख से देखोगे तुम ले उम्मीदें आई हूँ। आज का सपना देख अगर तुम सब सचेत नहीं हुए तो परिणाम सभी को भुगतना होगा। ये बहुत पुरानी बात है। कई दिनों से वर्षा नहीं हो रही थी। नदियाँ कुएं तालाब सब सूख गए थे। सभी बूंद बूंद पानी को तरस गए। हाहाकार मच गया था। भयंकर सूखे की मार पड़ी थी। सभी जानवर परेशान थे। पानी अरे मर गया। कैसे बचेंगे? पानी के बिना मर जाएंगे। प्यास से गला गया सूख। पानी मारे को पानी चाहिए। मेरा सर घूम रहा है। कोयल बहन, तुम्हें क्या हो रहा है? कौवा भैया, प्यास से मेरी चोट सुन पड़ जा रही है। हाय ये जीवन, आकाश को ताक ताक, अब तो आंखें ही थक गई। पता नहीं इस आसमान को हम पर तरस क्यों नहीं आता। ना ना ना, अब तो जीना मुश्किल है। ठीक कहा तुमने, बिन पानी अब कुछ ही सांसें बची है। कले भाई, मेरी देह पानी के बिना जल नहीं है। हम ठहरे जल के जीव, बिना पानी के हम कैसे जिएंगे? ये बारिश कब आएगी भाई? कब आएगी ये बारिश? तुम्हें कोई युक्ति निकालो। क्या बोलूं, वो जीवन है। आंखों के आगे अंधेरा क्या रहा है? मिलकर जानवरों को बुलाते हैं, वो जरूर हमारी बात सुनेंगे। ओफ, गर्मी से प्राण निकले जा रहे हैं। बुला बुलाओ, जल्दी से मेघ बुलाओ। देखा, तभी तो मैं कहती हूँ पानी पानी पानी, बहुमूल्य ये पानी, पर अफसोस कि तुमने उसकी कीमत नहीं है जानी। आज नहीं जागे तो जानो कल बड़ा पछताओगे। सबको ये समझाओ बहुमूल्य इस जल की, अब तो हर एक बूंद बचाओ। मुझे तो जो कहना था मैंने कह दिया। अब मानना नहीं मानना तुम्हारे हाथों में है। मानोगे तो पाओगे, वरना तुम पछताओगे। मैं तो चली। झनक झनक झनझन, झिलमिल झिलमिल झन।